ये सुपर क्विक स्टफ्ड भिंडी बनाने के लिए आपको लगेगा 250 ग्राम्स भिंडी, 2 टेबलस्पून ग्रेटेड कोकोनट, 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर, हाफ अ टीस्पून टर्मरिक पाउडर, 1 टीस्पून कोरिएंडर पाउडर, हाफ अ टीस्पून क्यूमिन पाउडर, हाफ अ टीस्पून गरम मसाला, 1 टेबलस्पून रोस्टेड पीनट पाउडर, 1 टीस्पून जैगरी, सॉल्ट टू टेस्ट, 1 टेबलस्पून ऑयल। बिजी वर्किंग वुमेन के लिए सुपर क्विक भिंडी रेसिपी। नो गैस, नो एक्स्ट्रा टाइम, बस मिक्स करो, माइक्रोवेव करो और एंजॉय करो। थैंक यू।